ନବମ ଶ୍ରେଣୀର ସମସ୍ତ ଭାଇ ଭଉଣୀଙ୍କୁ ସୁସ୍ୱାଗତ। ତମେ ପୂର୍ବ ଚାପ୍ଟରରେ ଦେଖିଥିଲ ଯେ କ'ଣ ଦେଖିଥିଲ ନା କୋଷ ଏବଂ ଜୀବକୋଷ ଏବଂ ଏହାର ସଂଗଠନ, ସେଥିରେ ଦେଖିଥିଲ କ'ଣ ନା ଯଦି ଯେମିତି ପ୍ରତ୍ୟେକ ପଦାର୍ଥ କ'ଣ ହେଉଛି କେତେ ଗୁଡ଼ିଏ ଛୋଟ ଛୋଟ କଣିକାକୁ ନେଇକି ଗଠିତ, ମାନେ ଏମିତି ଛୋଟ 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 କଣିକାକୁ ନେଇକରି କ'ଣ ହେଇଛି ଗଠିତ, ତାକୁ କି ବୋଲି କହୁଥିଲ ତମେ ନା ପରମାଣୁ ବୋଲି କହୁଥିଲ, ଠିକ୍। ତ ସେହିପରି ପ୍ରତ୍ୟେକ ଉଦ୍ଭିଦ କିମ୍ବା ପ୍ରାଣୀ କ'ଣ ହେଇଛି କେତେ ଗୁଡ଼ିଏ ଛୋଟ ଛୋଟ କଣିକାକୁ ନେଇକି ଗଠିତ ହୋଇଥାଏ, ବା ପ୍ରଥମ ଏକକ ଯେଉଁଟା ଛୋଟ ଗୋଟେ କଣିକା, ସେ ଗୋଟେ କଣିକାକୁ କ'ଣ ବୋଲି କହିବା। ଦେଖ ମନେ କରେ ମୁଁ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଛୋଟ କଣିକା ନେଲି, ଗୋଟେ ପ୍ରାଣୀ ଶରୀର ହେଉ କିମ୍ବା ଉଦ୍ଭିଦ ଶରୀରରେ, ୟାକୁ ମନେ କରେ ମୁଁ ବଡ଼ କରିଦେଲି, ତାହେଲେ ମନେ କରେ ଇଏ ହେଉଛି ପ୍ରାଣୀର ଗୋଟେ ନେଲି, ତାହେଲେ ୟାକୁ କ'ଣ ବୋଲି କହୁଥିଲ ତୁମେ, ତାହେଲେ ଛୋଟ ଗୋଟେ ୟୁନିଟ୍କୁ ତାକୁ କ'ଣ କହୁଥିଲ, ଏକକ ବୋଲି କହୁଥିଲ, ବା ଯାହାକୁ କ'ଣ ବୋଲି କହୁଥିଲ, କୋଷ ବୋଲି କହୁଥିଲ ବା ସେଲ୍ ବୋଲିକି କହୁଥିଲ। ତାହେଲେ ସେଲ୍ ଯେମିତି ପ୍ରାଣୀ କୋଷ ଅଛି, ଆଉ କ'ଣ ଅଛି ଉଦ୍ଭିଦ କୋଷ ଅଛି, ତାହେଲେ ପ୍ଲାଣ୍ଟ ସେଲ୍ ଆଉ ଆନିମଲ୍ ସେଲ୍ ଅଛି, ଠିକ୍ ଅଛି, ଏତିକି ପଢ଼ିଥିଲେ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖ ତାହେଲେ ଏଇଟା ଯେମିତି ପ୍ରାଣୀ କୋଷ ଉଦ୍ଭିଦ କୋଷ ଭିତରେ କ'ଣ ଡିଫରେନ୍ସ ବି ପଡ଼ିଥିଲେ, ଯେ ପ୍ରାଣୀ କୋଷରେ କ'ଣ ହେଇଥାଏ ନା କୋଷ ଝିଲ୍ଲି ତ ରହିଥାଏ, ଉଦ୍ଭିଦ କୋଷରେ ବି କୋଷ ଝିଲ୍ଲି ରହିଥାଏ, କିନ୍ତୁ ପ୍ରାଣୀ କୋଷରେ କ'ଣ ହେଉଛି କୋଷ ଭିତ୍ତି ନଥାଏ, କିନ୍ତୁ ଉଦ୍ଭିଦ କୋଷ କ'ଣ ହେଇଥାଏ ଆୟତାକାର ହେଇଥାଏ। ତାହେଲେ ସେ ଦେଖିବାକୁ କିପରି ହେଇଥାଏ ନା ଏମିତି ଆୟତାକାର ହେଇଥାଏ ଏବଂ ତା'ର ଗୋଟେ ଉପରେ କ'ଣ ଥାଏ କୋଷ ଭିତ୍ତି ରହିଥାଏ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତାହେଲେ ଏଇଠି ଆମେ କ'ଣ ପଢ଼ିବା ନା ଟିସୁ ପଢ଼ିବା, ଟିସୁ ତନ୍ତ୍ର ବା ଟିସୁ ସିଷ୍ଟମ। ବର୍ତ୍ତମାନ ସିଷ୍ଟମ କହିଲେ କ'ଣ ଦେଖିବା, ଦେଖ ଗୋଟେ ହାତ କିମ୍ବା ଗୋଡ଼, ମନେ କରାଯାଏ ମୁଁ ଗୋଟେ କଥା କହୁଛି କ'ଣ ନା ହୃତ୍ପିଣ୍ଡ, କ'ଣ କହିଲି ହୃତ୍ପିଣ୍ଡ, ବା ତୁମେ ୟାକୁ କ'ଣ ବୋଲି କହୁଛ ହାର୍ଟ ବୋଲିକି କହୁଛ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ହୃତ୍ପିଣ୍ଡ କ'ଣ ନା କେତେ ଗୁଡ଼ିଏ ମାଂସପେଶୀକୁ ନେଇକି ଗଠିତ, ତା'ପରେ ଆଉ କ'ଣ ଯେମିତି ଗୋଟେ ହାତଟା କହୁଛି କିମ୍ବା ବୃକକଟା କହୁଛି, ମନେ କହୁଛ ହାତଟା, ହାତ ତୁମର ଆଉ କ'ଣ ଗୋଡ଼, ତାହେଲେ ଏଇ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ନେଇକରି ହାତ ଗୋଡ଼ ଆଖି କାନ ନେଇକରି ଗୋଟେ କ'ଣ ହେଉଛି ନା ଗୋଟେ ମାନବ ଶରୀର ବା କ'ଣ ହେଉଛି ମନୁଷ୍ୟ ଶରୀର ଗଠନ ହେଉଛି, ଠିକ୍ ଅଛି। ବର୍ତ୍ତମାନ ତାହେଲେ ଏଇ ଶରୀର ଯଦି ସବୁ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଭାଗ କରିବା, ତାହେଲେ ହାତ ହେବ, ଗୋଡ଼ ହେବ, ହୃତ୍ପିଣ୍ଡ ହେବ ବା ବୃକକ ବା କିଡ଼ନୀ ସବୁ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଅଲଗା ହେବ, ଠିକ୍ ଅଛି। ବର୍ତ୍ତମାନ ମନେ କରାଯାଉ ଗୋଟେ ହୃତ୍ପିଣ୍ଡ କଥା ହିଁ କୁହାଯାଉ, ଗୋଟେ ପାର୍ଟ ନେଲି ମୁଁ ହୃତ୍ପିଣ୍ଡ, ହୃତ୍ପିଣ୍ଡକୁ ପୁଣି ଛୋଟ ଛୋଟ ଭାଗ କଲେ ଏଠି କ'ଣ ବାହାରିବ ନା ଛୋଟ ଛୋଟ ମାଂସପେଶୀ ବାହାରିବ, କ'ଣ ବାହାରିବ ଛୋଟ ଛୋଟ ମାଂସପେଶୀ ବାହାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରତ୍ୟେକ ମାଂସପେଶୀକୁ ଯଦି ତୁମେ ଛୋଟ ଛୋଟ ଦେଖିବ, ତାହେଲେ ସେଠି କ'ଣ ହେବ ଏମିତି ଗୋଟେ ଗୋଟେ କ'ଣ ବାହାରିବ କୋଷ ବାହାରିବ, ଏଠି ଦେଖିପାରୁଛ ଏଇଟା ଗୋଟେ କୋଷ, ଏଇଟା ଗୋଟେ କୋଷ, ତାହେଲେ ଏମିତି ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ କୋଷ ସେଠି ଥିବ। ତାହେଲେ ଦେଖ ହୃତ୍ପିଣ୍ଡ ଯେହେତୁ ଟୋଟାଲ ହୃତ୍ପିଣ୍ଡଟା ଗୋଟିଏ ପ୍ରକାର କୋଷରେ ଗଠିତ, ତେଣୁ ସେଠି ସବୁ ପ୍ରକାର କୋଷ ଗୁଡ଼ାକ କ'ଣ ଥିବ ଏମିତି ସବୁ ଛନ୍ଦାଛନ୍ଦି ହେଇକି, ଛନ୍ଦାଛନ୍ଦି ହେଇକି ସବୁ ସମାନ ଭାବରେ ଏମିତି କୋଷ ଗୁଡ଼ିକ ରହିଥିବ। ତାହେଲେ ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ କୋଷ ନେଇକରି ତାହେଲେ ଗୋଟେ କ'ଣ ହେଇଛି ଅଙ୍ଗଟା ହେଇଛି। ତ ମନେ ରଖିବ ପ୍ରଥମେ କ'ଣ ହୁଏ ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ କୋଷ ନେଇକରି ଆଉ ଗୋଟେ କ'ଣ ହୁଏ ନା ତାରୁ ଏକ ବଡ଼ ଏକକ ସୃଷ୍ଟି ହୁଏ, ସେଠି ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ କୋଷକୁ ନେଇ ଯେଉଁ ବଡ଼ ଏକକଟିଏ ହୁଏ ତାକୁ କ'ଣ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ଟିସୁ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ତାହେଲେ ଏଠୁ ଆମେ କ'ଣ ଜାଣିଲେ ଦେଖ, ଜାଣିଲେ ଆମେ ପ୍ରଥମେ ତାହେଲେ କ'ଣ ଆସିଲା ନା କୋଷ ଆସିଲା, ଠିକ୍ ଅଛି। ତା'ପରେ କୋଷ ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ କୋଷକୁ ନେଇକି କ'ଣ ହେଲା ଯେଉଁ ଏକକଟା ସୃଷ୍ଟି ହେଲା ତାକୁ କ'ଣ ବୋଲି କୁହାଯାଏ ଗୋଟେ ଟିସୁ ବୋଲିକି କହିଲେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତା'ପରେ ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଟିସୁ ଯେମିତି କ'ଣ କହିଲି ନା ଏଇଠି ଏଇଟା ଗୋଟେ ଏଇଠି ଗୋଟେ କୋଷ, ଏଗୁଡ଼ାକ କୋଷ ଗୋଟେ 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 କୋଷ ନେଇକି ଏତିକିଟା ଅଂଶ ମନେ କରାଯାଉ ଇଏ ହେଇଗଲା କ'ଣ ଗୋଟେ ଟିସୁ ହେଲା। ସେମିତି ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଏଇଠି ଟିସୁ କ'ଣ ହେଇଥାନ୍ତି ଛନ୍ଦାଛନ୍ଦି ହେଇକି ବିଭିନ୍ନ ଆକାରରେ ରହି ସେଠି କ'ଣ ହେଇଥାଏ ମନେ କରାଯାଉ ଏଇଠି ଗୋଟେ କ'ଣ ସୃଷ୍ଟି କରିଥାଏ ଗୋଟେ ହୃତ୍ପିଣ୍ଡ କିମ୍ବା ଗୋଟେ ମନେ କରାଯାଉ ଇଏ ହେଉଛି ହାତର ଗୋଟେ ଅଙ୍ଗ ମନେ କରାଯାଉ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତାହେଲେ ହାତର ମନେ କରାଯାଉ ଏଇଠୁ ଗୋଟେ ପାର୍ଟ, ତାହେଲେ ଏଇଠି କ'ଣ ହେଲା ନା ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଟିସୁକୁ ନେଇକରି ଗୋଟେ କ'ଣ ହେଲା ଅଙ୍ଗ ହେଇଥାଏ, ତା'ପରେ ଟିସୁ ପରେ କ'ଣ ହେଲା ଅଙ୍ଗ ହେଲା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଅଙ୍ଗ ମାନେ କ'ଣ ହାତ ଗୋଡ଼ ଆଖି କାନ ନାକ ଇତ୍ୟାଦି ସବୁ ଗୋଟେ ପ୍ରକାର ଯେମିତି ଅଙ୍ଗ, ତା'ପରେ ସେମିତି ଅଙ୍ଗ ତା'ପରେ ପ୍ରତ୍ୟଙ୍ଗ ମଧ୍ୟ କ'ଣ ଯେମିତି ହାତରେ କ'ଣ ଅଛି ଦେଖିପାରୁଛ ଏଇଟା ପାଞ୍ଚଟା କ'ଣ ଅଛି ଆଙ୍ଗୁଠି ଅଛି, ତାହେଲେ ସେହିପରି ସେଇଟା ହେଉଛି କ'ଣ ପ୍ରତ୍ୟଙ୍ଗ, ତାହେଲେ ଅଙ୍ଗ ପ୍ରତ୍ୟଙ୍ଗ। ତା'ପରେ କ'ଣ ନା ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଅଙ୍ଗ ନେଇକି ଗୋଟେ ଶରୀର ହେଉଛି ବା ଗୋଟେ ସିଷ୍ଟମ ହେଉଛି, କ'ଣ ହେଉଛି ଅଙ୍ଗକୁ ନେଇକରି ଗୋଟେ ସଂସ୍ଥା ହେଉଛି ବା ୟାକୁ ସଂସ୍ଥାକୁ ଇଂରାଜୀରେ ଆମେ କ'ଣ ବୋଲି କହୁଛେ ସିଷ୍ଟମ। ତାହେଲେ ଯେମିତି କ'ଣ ହେଲା କୋଷ, କୋଷରୁ ଟିସୁ, ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଟିସୁ ନେଇ ଅଙ୍ଗ, ଅଙ୍ଗ ନେଇକି କ'ଣ ହେଇଥାଏ ଅଙ୍ଗ ସଂସ୍ଥାନ ବା ଗୋଟେ ସଂସ୍ଥା ବା ସିଷ୍ଟମ ଗୋଟେ ହୋଇଥାଏ। ସେହିପରି ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଟିସୁକୁ ନେଇକରି କାହାକୁ ନେଇକରି ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଟିସୁକୁ ନେଇକରି, ତାହେଲେ ଟିସୁକୁ ନେଇକରି କ'ଣ ହେବ ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଟିସୁକୁ ନେଇକରି ଗୋଟେ କ'ଣ ହେବ ଟିସୁ ସଂସ୍ଥା ହେବ ବା ଟିସୁ ସଂସ୍ଥାନ ବା ଟିସୁ ସିଷ୍ଟମ
एतिकी बुझिगला। बर्तमान देखिबा देख टीस्यू तंत्र बा टीस्यू सिस्टम कौन ना प्राणी मानक भी अच्छी उद्भिद मानक टीस्यू अच्छी तेणु कौन हो पाए ना टीस्यू दि प्रकार गोटे हूँ उद्भिद टीस्यू आउ गोटे हूँ प्राणी टीस्यू बा एनिमल टीस्यू आउ गोटे हूँ कौन ना प्लांट टीस्यू। तो बर्तमान प्रथम आम पढ़ी ना कौन क्या विषय ना उद्भिद बा प्लांट टीस्यू विषय देख ना आकार टीस्यूर आकार कौ स्थान रही है तार कार्य कौन एवं विकास कौ आकार से विकास होता है से अनुसार टीस्यू को मन रख दिभागे विभूत कराई गोटे कौन कौन ना मेरिस्टेमाटिक टीस्यू आ गोटे कौन स्थायी टीस्यू बा परमानेंट कौन टीस्यू बोली कह जाए ठीक अच्छे आउ गए मेरिस्टेमाटिक टीस्यू एंड अनदर वन इज कौन परमानेंट टीस्यू। तो प्रथम देखा मेरिस्टेमाटिक टीस्यू कौन ना मेरिस्टेमेटिक टीस्यू हूँ कौन ना भ्रूण टीस्यू और तहार विभाजन क्षम अपत्य कोष मानक नहींक कौ कौन गठित तो? मेरिस्टेमेटिक टीस्यू गठित तो। प्रथम पॉइंट को देख भ्रूण टीस्यू कौन ना गोटे टीस्यू मन कर ये गोटे कोष ये कोषर कौन है जिते बड़े आ मन रख ये गुटे कहीं विभाजन क्षम ये लिखाला जे भ्रूण टीस्यू कौन मुझे बुझाऊँ हूँ विभाजन क्षम प्रथम देख विभाजन क्षम यहाँ हूँ कौन कोष कोषटा कौन हम जिते बड़े विभाजन हेब से गोटे कोषटा कौन होती दिभाग होस्पर ठू अलग पुणी सेम तापर आउ थे कौन होगा ये होगा तो मातृकोष या कहुए अपत्य कोष या मदर सेल या कौन कहुए डॉटर सेल बोली कह ये दुटा कौन होगा अपत्य कोष पुणी अपत्य कोष कौन करपरी आहरी कौन करपारती ना कोष सृष्टि करपारती तो यही कोषर आउ गए कोष सृष्टि पाला यही कोषर पुणी आउ गए दुटा कोष सृष्टि पाला एमती कोष विभाजन क्षम हो चली था कितु जेहेतु बर्तमान उद्भिद कथ पड़ी तेणु उद्भिद क्षेत्र में कोष गुड़िक कौन ना अनेक गुड़िया कोष नहीं कौन होता है गोटे टीस्यू होता है सेमती तार कौन होता है यही से देख से जो कोष गुड़िक रही था कौटी टीस्यू मध्य से कोष गुड़िक कौन हुए विभाजन क्षम होता अपत्य कोष तेल जो कोष गुड़िक मान विभाजन क्षम होता से कौन अपत्य कोष एति बुझीगला तापर हो भ्रूण टीस्यू कौन जिते बड़े तुम्हें आगु जाण अष्टम श्रेणी में कौन पढ़ी ना जुग्मक कथा पढ़ीच ठीक अच्छे जुग्मक कौन तुम्हें जाच जुग्मक दुई प्रकार गोटे पुंग जुग्मक आ गए स्त्री जुग्मक तेल पुरुष ठारे मेल ठार जो सृष्टि हुए सी हूँ कौन पुंग जुग्मक आ गए स्त्री ठारूँ स्त्री जुग्मक जुग्मक मिसिकर कौन होता जुग्म जो बाहर कह जाए जायगट बोली कह जाए तो गोटे जायगट सृष्टि होता है गोटे जीवन रोटे एकक सृष्टि होता है सी हूँ कौन गोटे जायगट जेमती मनुष्य कौन हो ना पेट मध्य गोटे कौन ना अंडा सदृश से कौन हो गए जायगट सृष्टि होता गोटे जीवन सृष्टि होता से कौन जो प्रथम जो जायगट सृष्टि हुए सी हूँ गोटे कौन भ्रूण टीस्यू तेल देख गोटे पेट भितर मन कर गोटे शिशुटा धीरे धीरे विकास हे हाथ गोड़ परिपाक हो कि कौन हम गोटे पूर्णांग शिशुरे परिणत हुए किंतु सही वर्तमान सही गोटे शिशु दुईटा शिशु चार्टा शिशु गोटे पेट भितर हुए कि हुए ना कितु उद्भिद क्षेत्र में कौन हुए सेठी कौन हुए से प्रति कोष केते गुड़े कौन ना अपत्य कोष गुड़िक भांगी भांगी पारती कहीं भांगी पारती ना से टिके परे पढ़िबा जेहेतु भांगी पारती तेणु से कौन होता है ना यार वृद्धि आ विकास देखा जाए कौन होता है गोटे गछटा धीरे धीरे ऊपर को ऊपर को बढ़ी बढ़ी चलता है कि विभिन्न शाखा प्रशाखा देकर बढ़ी बढ़ी चलता है कि गोटे शाखा आउ गोटे कौन होता है गछ होता है तो से विषय आठ पढ़ा तो प्रथम भ्रूण टीस्यू बुझीगला से जायगट कथ कहुपर कौन कस जो कस गुड़ाक भांगी भांगी चलता है से मानक नहीं कौन मेरिस्टेमेटिक टीस्यू गठित होता है मेरिस्टेमेटिक टीस्यू क्या कहुए भ्रूण टीस्यू और विभाजन क्षम जिते सब अपत्य कस अच्छा मेरिस्टेमेटिक टीस्यू कहुए ताप देख उद्भिदर समस्त कथा कौन उद्भिदर जो पत्र चेर डाल आउ फूल यही सब क्या द्वारा सृष्टि होता है ये मेरिस्टेमेटिक टीस्यू तेल ये जो प्रकार टीस्यू कौन है ना जो प्रकार टीस्यूरे कौन होता है ना पत्र चेर डाल फूल कौन होता है सेठ ये टीस्यूरु से सृष्टि होता है कौ मन रख उद्भिदर पत्र चेर डाल फूल तेल कौट होता है मेरिस्टेमेटिक टीस्यूरु सृष्टि होता है तापर देखो उद्भिदर जो स्थान में बर्तमान सबू स्थान में टीस्यूटा बा मेरिस्टेमेटिक टीस्यू न था कौ जगार कहला पत्र चेर डाल फूल तेल जो जो जगार थाए से जगह को कौन बोली कह जाए मेरिस्टम बोली कह जाए कौन बोली कह जाए मेरिस्टम बोली कह जाए ताहले प्रथम टीस्यू को कौन है ना आकार स्थान कार्य विकास अनुसार प्रथम पढ़ले क्या विषय मेरिस्टेमेटिक तापर पढ़ा कौन स्थायी टीस्यू विषय में पढ़ा किंतु
तापर देख ये मेरिस्टमेटिक टीस्यू तुम एतकीटा आईडिया पाइल जो ये कौन भ्रूण टीस्यू विभाजनक्षम अपत्यकोष को लेकर सी गठित होता है कौटी कौटी रही था पत्र चेर से डाड़े और फूल जो सृष्टि हुए से जगह सी थाए से जगह जो कौन बोली क्या मेरिस्टम कह जाए तापर यही मेरिस्टमेटिक टीस्यूर किसी गुण अच्छी से कौन हुए केवल यही जगार ही सी मिली था देखा मिलता है बर्तमान देखा मेरिस्टमेटिक टीस्यूर कौन ना किसी गुण गुड़ाक आम देखा बर्तमान देख मेरिस्टमेटिक टीस्यूर गुण तेल मेरिस्टमेटिक टीस्यूर गुण केमती केमती जाना जे गोटे मेरिस्टमेटिक टीस्यूटा तार कौन क्वालिटी कौन रही थे सी कौन छोट जीवंत कोषर समे अनेक गुड़े छोट छोट जीवंत कोष को लेकर मेरिस्टमेटिक टीस्यूटा गठित होता है कौन ये जीवन सारा या पूर्व कही चाहे ये टीस्यू गुड़िक कौन विभाजन क्षम अर्थात से अपत्यकोष सृष्टि कर चल था गोटे दुईटा दुईटा चार्टा चार्टा छटा आठटा एपरी सी जीवन सारा विभाजन क्षम होता है से कौन होता है गोटे गछटा धीरे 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 वृद्धि और विकास होता है तब देख कोष गुड़िक आयतकार और कोष मध्य अंतकोशीय स्थान नथिबारु एहा परस्पर सह संयुक्त ये कथा गुट भल कि बुझ ये कौन कहला से ना कोष गुड़िक आयतकार ताले कौटी ना मेरिस्टमेटिक टीस्यूरे जो कोष गुड़िक था से गुड़ाक केमती होता एमती आयतकार चित्र देखि पाच मन कर गोटे कोष होला पुणी आ गोटे कोष ताले एमती टीस्यूरे एमती अनेक गुड़े कीट था आयतकार कोष गुड़िक था जेहेतु एम आयतकार होता देख एम जदि परस्पर आम लगेदे ताले परस्पर सहित मैंने जदि जोड़ी रोबे संयुक्त होबे वर्तमान या मध्य फांका स्थान रहा कि फांका स्थान ना तेणु लेखाही अंतकोशीय स्थान कौन नथिबार ताले कोष कोष मध्य जो फांका स्थान थाए अंतकोशीय स्थान कहा जाए जमी फांका स्थान न थाए कौ टीस्यूर मेरिस्टमेटिक टीस्यूर कौन ना कौन थाए कोष मध्य अंतकोशीय स्थान न थाए से से परस्पर सहित संयुक्त होता किंतु जदि ये आयतकार जगार यार सेप किसी अलग होता तो मन कर टाइप रहा कि गोटे टीस्यूटा एमती होता स्लाइटली तेज बर्तमान देख ये परस्पर सहित जिते संयुक्त हेले परस्पर भितर कौन होगुड़ाक फंका स्थान रही जा देखि पाच ये कौन रही जा फंका स्थान रही जा कि समस्ते आयतकार होता जो तेल ये टीस्यू मध्य जितेबाद था कौन हुए ना फंका स्थान रुहे ना मन रहा तापर देख कोष भित्तिटा यार कौन होता है यार जो उपरे लेयरटा रही था कोष भित्तिटा कौन होता है पतला होता है प्रचुर कोष रस रही था या भितर जो थाए तरल रस साइटोप्लाज्म रही था प्रबल रही था तापर कौन एवं न्यष्टिटा सुस्पष्ट ताले या भितर जो न्यष्टिटा रही था पूरा स्पष्ट भाव देखा जाए सुनिष्टीय कोष तापर देख यार रसधानी छोट या पूर्व तुम्हें पढ़ी जो प्राणी कोष उद्भिद कोष मध्य गोटे डिफरेन्स पढ़ी जे कौन ना तो प्राणी कोषर कौन हुए ना रसधानी गुड़िक छोट उद्भिद कोषर बड़ किंतु ये लिखाला रसधानी कौन कह छोट कह मन रख एटा केवल कौ केस हुए ये हूँ केवल कौन मेरिस्टमेटिक टीस्यू क्षेत्र में सहीटा कौन होता है तार रसधानी गुड़िक छोट थाए यार मैंने कौन यार मैंने तुम या पूर्व पढ़ी यार मैंने कौन तुम कमेंट सेक्शन में लिखल देखा यार मैंने कौन यार को ओडिया कौन बोली कह जाए इ आर ये गोटे कसर गोटे अंगिका ये अंगिका टी ओडिया कौन बोली कह जाए तुम कमेंट सेक्शन में लेख देखा किए जाच हाउ इार हूँ कौन ओडिया कहीदे अंतर्जीवकीय जालिका आ कौन माइटोकोंड्रिया लवक प्रारंभिक अवस्था देखा जाए तो ये जिते बड़े विभाजन हो चल था गोटे कसरु आ गोटे कसंती हो चली थाए से कौन हुए जिते बड़े कसटा प्रथम सृष्टि हुए अपत्यकोष से कौन देखा जाए से मन रख रसधानी देखा जाए इार देखा जाए माइटोकोंड्रिया लवक देखा जाए तापर देख लास्ट तक क्वालिटी कौन बा गुणटा कोष गुड़िकर विपाचन प्रक्रियार बेग अधिक ए जो कोष गुड़िकर कौन हुए विपाचन प्रक्रिया बेग तीव्र रही था ठीक अच्छे बर्तमान जीवा देख यो मेरिस्टमेटिक टीस्यू कहला मेरिस्टमेटिक टीस्यू कौन कहगला तापर तार गुण कहगला बर्तमान ये मेरिस्टमेटिक टीस्यूर प्रकार भेद कौन पढ़वा कह मेरिस्टमेटिक टीस्यूर प्रकार भेद ठीक अच्छे देख विकास अनुसार मेरिस्टमेटिक टीस्यू केते प्रकार ना से या पूर्व पढ़ी थे कौन विभिन्न जदि तुम्हें कौन आकार स्थान कार्य इत्यादि अनुसार विभिन्न प्रकार होता है किंतु विकास अनुसार मेरिस्टमेटिक टीस्यू देख मन रखी हूँ दि प्रकार गोटे प्राथमिक
मेरिस्टम बा प्राइमरी मेरिस्टम आ गोटे हूँ कौन उत्तर बा सेकेंडरी मेरिस्टम। प्रथम देख प्राथमिक मेरिस्टम कह प्राथमिक कहले कौटी ना कांड और चेरर अग्रभाग से कौन हुए प्रथम रू देखा जाए। तापर कौन हुए जो विभाजन है चले से कौन हुए कांड से टीस्यूटा रही कर अनेक गुड़े एमती विभाजन विभाजन हो तार स्थान वृद्धि कर चले तो स्थान वृद्धि जिते कर चले जदि गोटे आड़ को बढ़ी चले तो गोटे शाखा प्रशाखा गठित हुए तेल मन कर जो जगार अच्छी वह पार्श्वर जिते बढ़ी बढ़ी चले से कि हुए से कांडटा कौन हुए धीरे धीरे मोटा हो जाए एमती कांडटा मोटा हो जीव तेल एमती कौन होता है विभाजन फल एमती है। तापर देख उत्तर मेरिस्टम यह प्रथम न थाए तो प्रथम किए रही था मन रहा प्राथमिक मेरिस्टम प्रथम देखा जाए कांड चेर में तापर कौन हुए से प्राथमिक मेरिस्टम कि हुए केते गुटे स्थायी टीस्यूटे परिणत हुए अर्थात से टीस्यू गुड़िक अनेक दिन धरी रहा सी जो पूर्वतन हो जाए अनेक पुराणा हो जाए से स्थायी टीस्यू स्थायी टीस्यू तापर जिते नुआ टीस्यू सृष्टि हुए तापर विकास हेले उत्तर मेरिस्टम कहा जाए बा द्वितीय मेरिस्टम कहा जाए हला यार विकास कौन होता है द्वितीय पर्यायर होता है तेणु प्रथम कह रही है प्राथमिक मेरिस्टम तापर से स्थायी हो जाए अनेक दिन रही सारे रही सारापर जाए विकास होता है से उत्तर बा द्वितीय मेरिस्टम कहा जाए। बर्तमान देखा तुम्हें आशा जे समस्ते खाता और पेन धरिकी बस जहाँ जहाँ लेखा से गुड़ाक पज करके तुम प्रथम लेखि नब बर्तमान यहाँ जमी कहली या पूर्व जहाँ कह पज मारिकी से गुड़ाक लेखि बर्तमान एगुड़ाक जहाँ कहली लिखा पूर्व तुम्हें लेखि तो वर्तमान देखा देख विभिन्न अंश रे थिबा अनुसार वर्तमान ए जो मेस्टमेटिक विभिन्न कौन कहला विकास अनुसार बर्तमान विभिन्न स्थान अनुसार जोटी जोटी रही था से अनुसार ये तीन जगार रही था मेस्टमेटिक टीस्यू कौटी अग्रस्तर देखा मिले बा अग्रभाग एपिकाल मेरिस्टम कहा जाए पार्श्वस्थ बा शाखा प्रशाखा देखा जाए दैट इज लैटरल मेरिस्टम तापर अंतर्भिष्ट अर्थात जोटी गंठी रही था पब रही था साइड रही था सी हूँ कौन अंतर्भिष्ट बा इंटरकालरी मेरिस्टम बोली कहा जाए। बर्तमान यह विषय देखा देख देख अग्रस्त बा एपिकाल मेरिस्टम से कौन अच्छी अग्रस्त अर्थात सी कौन होता है गोटे उद्भिदर अग्रभाग ये रही था किए यही एपिकाल अग्रस्त मेरिस्टम ठीक अच्छे तेल यार कार्य कौन ये जेहेतु अग्रभाग रही था कौटी रही था कांड किंबा चेरर मध्य से कौन होता है जदि ये चेर अच्छी से चेरर अग्रभाग रही था ये टीस्यूटा ये टीस्यू रही द्वारा कौन होता है ना जेहेतु ये अग्रभाग रही था से कि हुए से जगार कौन सृष्टि हुए शाखा प्रशाखा आ डाण सृष्टि हुए चेरर रही चेरर वृद्धि धीरे धीरे घटी थाए तापर आउ कौन हुए ना शाखा प्रशाखा आउ कौन हुए पत्र हुए आउ फूल सृष्टि होता है मन रखी अग्रस्त मेरिस्टम एपिकाल मेरिस्टम कार्य कौन शाखा प्रशाखा डाण पत्र एवं कौन फूल इत्यादि यह द्वारा सृष्टि होता है। तापर पार्श्वस्थ बा लैटरल मेरिस्टम देख ये कौन हुए पार्श्वस्थ अर्थात साइड्रे रही था क्या साइड्रे रही था देख ये हूँ कौन सीधा मूल ये मूल तापर उपरकूर सी कांड जाइए बर्तमान ये मूल से कौन रही था गोटे अनुलंब पट्टी भाव में लंगिट चुटा से कौन होता है गोटे प्लेट टाइप रही था बर्तमान अनुदर्घ कहले देख ये सीधा सड़क ता सहित 90 डिग्री कौन हुए गोटे प्रस्त आकार गोटे पट्टी सदृश रही था यह रहा द्वारा कौन हुए उद्भिदर मूलटा सर्वदा कौन होता है मोटा होता है तेणु मूल आंडे रही था किए ये हूँ पार्श्वस्थ बा लैटरल मेरिस्टम। बर्तमान जीवा देख आम अंतर्विष्ट बा इंटरकालरी मेरिस्टम तो देख से कौन बर्तमान देख अंतर्विष्ट अंतर्विष्ट कहले देख ये कौन होटी गोटे कौन बाहर गोटे शाखा बाहर प्रथम मन कर शाखार बा ये गोटे मन कर लगी मन कर जाओ ये तुम कौन लगे गोटे पत्र लगला ठीक अच्छे तेल ये कौन लगी तुम गोटे पत्र लगी ताले एटी पत्र ताले एटी कौन हुए जिते वेट तार बढ़े से कौन हम ये भांगी जबार संभावना थाए कौटी ना यही जगार देखा जाऊँगी पर्टिकुलर यही जगह पाखे भांगी जबार संभावना रही था किंतु यही जगार कौन हुए ना गोटे टीस्यू से टीस्यूटा कौन कै ना से गंठी पाखे यही गंठी पाखे रही था कौन हुए पत्र डेम्फर
ताले से मूल रे पत्र ताले एई जगाटा एवं एई जगा एथिरे मूल रे रहिथाय तेनु कोन हुए एठी लंब से वृद्धि करे अर्थात कोन ना एई रही कि से कोन करे तार निजर लंबडा वृद्धि करिथाय जा फल रे कोन हुए ए जगा रे लंब वृद्धि करबा जको ए पत्रडा बा एठे जो पत्र मूल जो डेंफडा रहिछि से भांगे नाय नरम हे कि रुहे बुझेला देखो जेतकी पढ़ा हला एउडा को सब लेखिनियो तो वर्तमान ये देख विकास अनुसार पढ़ल तुम्हें हूँ मेस्टमेटिक टीस्यू दुई प्रकार आज जो स्थान रही था से अनुसार तीन प्रकार वर्तमान तुम्हें रहा घर पाठ घर पाठ तुम्हें लेखिनियो प्रथम एगुड़ाक भी लेखिनियो प्रथम घर पाठ दूसरी तुम्हें खातार लेख एवं कर देख ठीक अच्छे मेरिस्टमेटिक टीस्यूर गुण गुड़िक लेख सेकेंड कौन अच्छी मेरिस्टमेटिक टीस्यूर प्रकार भेद वर्णना कर अनुसार तार वृद्धि आकार स्थान अनुसार आउ गोटे कौन ना केवल जो स्थान मेस्टमेटिक टीस्यू रही है से स्थान अनुसार मेस्टमेटिक टीस्यूर प्रकार भेद वर्णना करती एगुड़ाक तुम्हें एस डब्ल्यू खातारे करथिबो ठीक अच्छे वीडियो टी संपूर्ण देखिथिबारु समस्त को धन्यवाद।